दीपों का ये पावन त्योहार आपके लिए लाए खुशियां हजार। लक्ष्मी जी विराजें आपके द्वार, हमारी शुभकामनाएं करें स्वीकार। जी हाँ मित्रों, दीपों का यह दीपोत्सव जिसमें मां लक्ष्मी जी हमारे घरों में विराजमान होकर हमें सुख और समृद्धि प्रदान करती हैं। कार्तिक कृष्ण पक्ष के त्रयोदशी से प्रारंभ दीपोत्सव हिंदू धर्म में एक अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। देश भर में ही और कई अन्य देशों में भी उत्साह संग मनाया जाता है। उसी के उपलक्ष्य में हम आपके समक्ष प्रस्तुत हैं देहरादून के प्रकाश नगर स्थित श्री परशुराम मंदिर में, जहां चतुर्वेद विद्यालय जो वैदिक ब्राह्मण सभा द्वारा संचालित एवं पोषित श्री परशुराम चतुर्वेद विद्यालय आज कार्तिक कृष्ण एकादशी बटुक ब्राह्मणों जो कि विद्यालय में अध्ययनरत हैं बेहद प्रसन्नता से अभिभूत रहे, जिसका कारण रहे उत्तराखंड के प्रतिष्ठित आतिशबाजी के कारोबारी श्रीमान पवन आनंद जी, जो आनंद फायरवर्क्स के स्वामी हैं। पवन आनंद जी ने विद्यार्थियों के दीपोत्सव पर्व को उत्साहित बनाने के लिए विभिन्न प्रकार के पटाखों का वितरण किया। इस उपलक्ष्य में आचार्य पवन कुमार शर्मा जी एवं वैदिक ब्राह्मण सभा के महामंत्री श्री गौरव बख्शी जी ने समस्त वैदिक ब्राह्मण सभा परिवार के सौजन्य से श्री पवन आनंद जी के प्रति कृतज्ञता व्यक्त की और प्रभु श्री राम जी से आपके उज्जवल और खुशहाल जीवन के लिए मनोकामनाएं मांगी। मित्रों, वैसे तो पवन आनंद जी अपने आप में शहर के नामचीन हैं, आपको किसी भी प्रकार के इंट्रोडक्शन की आवश्यकता नहीं है, परंतु यदि आप दूसरे राज्यों से संपर्क करना चाहते हैं तो आप आईएसबीटी देहरादून से मात्र 1 किलोमीटर की दूरी पर जब आप सहारनपुर की दिशा की ओर आगे बढ़ेंगे तो एमडीडीए दफ्तर के सामने आनंद फायरवर्क्स में आप संपर्क कर सकते हैं। इसके साथ ही देहरादून में पलटन बाजार धामावाला में भी आपकी शाखा है, वहां पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। आपका स्वागत है। आपको आतिशबाजियों में कई सारे विकल्प गुणवत्ता के साथ और अत्यंत किफायती दामों पर यानी होलसेल रेट पर उपलब्ध होंगे। मित्रों, साक्षी बनते हैं और अनुभूति करते हैं, क्योंकि हम चतुर्वेद विद्यालय में हैं तो किस प्रकार से बटुक ब्राह्मणों द्वारा मंत्रोच्चारण किया गया और भगवान जी से आशीर्वाद मांगा गया। साथ ही में पवन आनंद जी की कृतज्ञता का अभिवादन किया गया। तो मित्रों, हमने अनुभूति ली किस प्रकार से बटुक ब्राह्मणों द्वारा किए गए मंत्रोच्चारण के बाद
संपूर्ण वातावरण राममय हो गया। तो पुनः आप सभी को वैदिक ब्राह्मण सभा, आनंद फायर वर्क्स और कोटनाला केदार परिवार की ओर से दीपोत्सव की हार्दिक बधाइयां एवं शुभकामनाएं। साथ ही में आनंद फायर वर्क्स और पवन आनंद जी का हृदय से आभार। जय श्री राम।